हेलो एवरीवन। आज मैं खांसी के लिए एक ऐसा ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ। खांसी चाहे बच्चों को हो या बड़ों को, खांसी आपको चाहे सूखी हो या फिर गीली खांसी हो, आपकी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी और आपकी छाती में जमा हुआ कफ भी बहुत ही जल्दी निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये घरेलू नुस्खा अपनाना है, जैसे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, बिल्कुल बताए गए तरीके से अगर आप इसे लेंगे तो आपकी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है ये। वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पर लाती रहती हूँ और जिससे आपको 100% फ़ायदा होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छी है और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। तो आपको करना क्या है, आपको लेनी है काली मिर्च। तो काली मिर्च की आपको 6 से 7 दाने ले लेने हैं और इससे आज हम जो घरेलू नुस्खा बनाने जा रहे हैं, ये हमारी खांसी को बहुत ही जल्दी दूर करेगा। क्योंकि आजकल क्या है, सर हमें खांसी जुकाम नज़ला हो जाता है और जुकाम तो हमारा ठीक हो जाता है, लेकिन जो वो खांसी रह जाती है वो बहुत ही ज़्यादा हमें परेशान करती है। तो आपको 6 या 7 काली मिर्च के दाने लेने हैं और इनको अच्छे से किसी मामजस्ते के अंदर डाल करके आपको इसका पाउडर बना लेना है। तो फ्रेंड्स, इसे हमें कैसे लेना है, किस टाइम लेना है, ये सारी जानकारी मैं आगे आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। तो इसका जो हमने पाउडर बनाया है काली मिर्च का, एक भगोने के अंदर हमें डाल देना है और इसके अंदर हमें 1 गिलास दूध लेना है। तो 1 गिलास दूध को भी हम इसके अंदर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो हम दूध बना रहे हैं ये हमारी खांसी को के लिए बहुत ही अच्छा है। पुराने ज़माने का बताया हुआ है, जो हमारी दादी नानी बनाया करती थी, उन्हीं का बताया हुआ घरेलू नुस्खा आज आपके सामने शेयर कर रही हूँ। क्योंकि जब हमारे पहले खांसी हो जाया करती थी, कोई भी डॉक्टर के पास नहीं जाते थे, तो हमारी जो दादियाँ हुआ करती थी वे इसी तरह से हमें ये नुस्खा बना करके देती थी, इसी तरह से ही दूध देती थी, तो हमारी खांसी तुरंत ठीक हो जाया करती थी। तो मैंने सोचा कि आज आपके सामने ये नुस्खा ज़रूर शेयर करूँगी। तो 1 गिलास दूध के अंदर हमने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है पीस करके। और अब हम इसमें आगे क्या क्या चीज़ें डालेंगे तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। जो मैं जितनी चीज़ बताती हूँ, अगर आप इतनी ही चीज़ इसमें डालते हैं, ऐसे ही आप बनाते हैं, तो आपको 100% फ़ायदा होगा। तो आपको इतनी सी हल्दी लेनी है, बिल्कुल आपको 2 चुटकी हल्दी लेनी है, ज़्यादा मात्रा में हल्दी नहीं डालनी है। तो आप ध्यान से वीडियो को ज़रूर देखा करें। इस हल्दी को डाल करके अब हम इसे दूध को अच्छे से पका लेना है और इस दूध के अंदर आपको 6 से 7 उबाल देने हैं। जब जैसे ही इसमें उबाल ऊपर को आएगा तो आपको गैस का फ्लेम लो कर देना है और दूध को अच्छे से हिलाते हुए इस तरह से इसको अच्छे से आपको पका लेना है। क्योंकि जो हमने हल्दी वगैरह डाली है, इसमें काली मिर्च डाली है, इन सब के गुण इस दूध के अंदर आ जाएं। और देखिए फ्रेंड्स, इस दूध को आप अगर लेंगे तो आपकी छाती में जमा हुआ कफ भी बाहर निकल जाएगा और आपकी खांसी में आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। आपको पहले ही दिन से आपकी खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। आप जब सुबह उठेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, इस दूध को हमें अच्छे से पका लेना है। इसमें 6 से 7 उबाल आपको देने हैं। जब इसमें उबाल ऊपर को आए दूध, तो आपको गैस का फ्लेम लो कर देना है, फिर इसको पकाना है। इस तरह से आपको 5-6 बार इसमें उबाल दे लेने हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे फ्रेंड्स। ये दूध हमारा अच्छे से उबल गया है। हमने इसको काफ़ी मिनट यानी कि 5-6 मिनट तक अच्छे से इसे पका लिया है। तो चलिए अब हम इसको 1 गिलास में छान लेते हैं। तो ये हमारा खांसी के लिए नुस्खा बन कर के तैयार है। इस तरह से आपको भी ये बनाना है। और फ्रेंड, इसे आपको किस टाइम लेना है ये मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसको शाम का खाना खाने के आधा घंटे बाद लेना है। सोने से आपको आधा घंटा पहले लेना है। तो जैसे ही आप सोने जा रहे हैं, सोने से आधा घंटा पहले इसे लीजिएगा और इसको लेने के बाद आपको 10-15 मिनट तक कुछ भी नहीं खाना है। और अगर आपको पीना है तो गर्म पानी पीना है। तो आप देखेंगे इसे लेकर के आपको सुबह जैसे उठेंगे, आपकी खांसी में आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। जो आपकी खांसी आपको पूरी रात परेशान करती है, बिल्कुल आप सुकून की नींद सोएंगे, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, ये नुस्खा ज़रूर अपनाएं और आप इसमें चीनी वगैरह भी डाल सकते
और अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप इसमें चीनी बिल्कुल न डालें। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्ते।